सूजी का नाम सुनते ही हमेशा हलवा बनाने की याद आती है, पर आज मैं आपके साथ सूजी से बनने वाले एक बहुत ही टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में पानी लेना है। यहाँ पे मैंने लगभग आधा लीटर पानी लिया हुआ है। उसमें डाल रही हूँ लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच ऑयल। अब डाल देंगे उसमें कटा हुआ अदरक, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो, हल्दी पाउडर, और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। गैस की फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर देना ताकि पानी पकने लगे। यहाँ पे मैंने लिया है 2 बड़े साइज़ के कच्चे आलू को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया था। कद्दूकस करने के बाद इसको वॉश कर लिया है। आलू को मैंने उबलते पानी में डाल दिया था ताकि ये भी अच्छे से पक जाए। अब इसमें मैंने डाल दिया कटा हुआ हरा धनिया और सभी चीज़ों को मिला देंगे। 2 से 3 मिनट बाद जब आलू थोड़ा सा पक जाएगा तो मैंने ली है सूजी को कढ़ाई में डालते वक्त लगातार चलाना है। अगर आपने सूजी को डायरेक्ट डाल दिया और चलाया नहीं तो सूजी एकदम गुठली सी बन जाएगी। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि लगातार चलाते रहिए और मिलाते रहिए। तो थोड़ी देर मिलने के बाद सूजी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, पर सूजी अभी पकी नहीं, इसको लगातार चलाते रहना है। जब भी कढ़ाई को छोड़ देगी तो इसका मतलब सूजी पक गई है। तो 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब इसको रखते हैं साइड में। मैंने ली है एक बड़ी थाली में लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल को पूरे थाली में अच्छे से लगा देना है ताकि जब हम सूजी को सेट करेंगे तो वो नीचे चिपकेगी नहीं। तो अब इसमें सूजी को डाल देंगे। सूजी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको ध्यान से प्लेट में निकालना है। जो आज मैं आपको सूजी का नाश्ता बता रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा झटपट बनने वाला नाश्ता है। आप इसको मुश्किल से 5 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। बस इसमें सूजी ठंडे होने में ही टाइम लगता है और बाकी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो अब थाली को रख देंगे फ्रिज में ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और सूजी सेट भी हो जाए। तो लगभग 1 घंटा हो चुका है, ये बढ़िया से सेट हो चुका है। अब इसकी पीस कट कर लेते हैं। पीस को आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो या जो भी शेप आपको पसंद हो आप वो शेप इसकी बना सकते हैं। तो पहले मैंने इसको एक तरफ से काट दिया था, अब मैं दूसरी तरफ से भी इसकी कट कर दे रही हूँ। मैं इसकी तिकोनी पीस कट करूँगी। अगर आपके घर में मेहमान आने वाले हैं तो आप इसको बना के रख लीजिए और जब मेहमान आए तो गर्मा गर्म इसको तल सकती हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन के तैयार होता है, इसमें आपको टाइम भी नहीं लगेगा। तो मैंने सारी पीस को कट कर ली है। अब इसको कढ़ाई में डाल के तल लेना है। तो ऑयल को मैंने गरम कर लिया है। अब इसमें एक एक करके सारी पीस को डाल देंगे। यहाँ पे ध्यान रखना है जो गैस की फ्लेम एकदम मीडियम रखनी है। अगर गैस की फ्लेम तेज रहेगी और तेल बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा तो जो पीस है वो डालते ही पक तो जाएंगी ऊपर से, पर वो अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो इसीलिए इसको एकदम मीडियम फ्लेम पे ही तलना है ताकि ये अंदर से एकदम बढ़िया सी पक जाए और ऊपर एकदम कुरकुरी लेयर बन के तैयार हो। तो इसको अच्छे से उलट पुलट देना है और आपको ध्यान रखना है जैसे ही आप इन टुकड़ों को तेल में डालेंगे इसको तुरंत नहीं चलाना है। अगर आपने तुरंत इसको टच किया तो ये टूट भी सकते हैं। तो अच्छे से ये तल चुकी है, मैं इनको प्लेट में निकाल दे रही हूँ। मुझे ये सूजी का नाश्ता बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे यकीन है आपको भी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो अब सेकेंड बार भी मैं सारी पीस को तेल में डाल दे रही हूँ और इसको अच्छे से तल लेना है। जो हमने इसमें आलू ऐड किए थे उस वजह से ये अंदर एकदम मुलायम रहती है और ऊपर कुरकुरी, और जब आप इसको खाएंगे तो आपके मुंह में एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी। और ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है उतनी अच्छी खाने में भी है। ये नाश्ता आपके घर में बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, मुझे कमेंट करिएगा, वीडियो को मेरे शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।